सीरियल मेरी दुर्गा में दुर्गा ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया है अपनी फैमिली की खोई हुई रेप्यूटेशन वापस अर्न करने के लिए, और यही वजह है कि वो अपनी जान की बाजी लगाने के लिए भी तैयार है। दुर्गा इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग हेडेड सिंस द स्टार्ट एंड वंस एक बार वो सोच लेती है कि मुझे ये करना है, मतलब करना है, तो इस बार वो अपने परिवार के लिए, अपनी परिवार की रिस्पेक्ट के लिए, अपने गांव की रिस्पेक्ट के लिए, उसने जो कुछ भी अभी तक हारा है सबको वापस पाने के लिए वो ये एक बहुत बड़ा धमाका करने जा रही है। तो इसलिए वो किसी की सुनना नहीं चाहती, बिकॉज इसके पहले वो कहीं ना कहीं एसपी की वजह से डिस्ट्रैक्ट हो गई थी। तो इस वक्त वो एसपी को सिर्फ एक डिस्ट्रैक्शन के तौर पे देखती है, वो उसे अपने आप से थोड़ा दूर रखना चाहती है, वो फोकस रहना चाहती है। तो इसलिए शायद वो एसपी की बात पे बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही है। वो जानती है कि वो उसके लिए कंसर्न है, चिंतित है, पर उसे अपने आप पे कहीं ना कहीं एक भरोसा है कि वो जो भी करने जा रही है या तो आर या पार होगा। तो वो इसी होप में है कि नया पार लग जाए। For all the Garma Garam Bollywood gossip news and more, download the Zoom app now.